So I'm traveling to Balpung right now, and I hope I'm not too late for the registration, because today is the last date and I will be the last person to register. So right now I'm in Itanagar and I'm waiting for my sumo to arrive, and I'll leave as soon as my sumo reach and quickly updated. So from Itanagar to Balpung it is almost 3.5 hours, and it's 6:30 by now, and I think I'll reach there by 10:30 top. So see you there. So I've reached Balpung and now I'm heading towards the tourist lodge where the registration office is, where they have set up the registration office, and all they are asking is for 2 pieces of pass photo and 1 other card. Of course it might be it will be a Xerox one. So day 1 and it is very sunny outside, and today's lesson is going to be all about swimming, and I've given a paddle, so I guess this will be our first exercise. और ये हमारा 2 टीममेट्स, टीम क्रू मेंबर, आप दोनों, आपका नाम बोलो। स्टुकम्योर ना, अंजौ डिस्ट्रिक्ट से हम तो। अच्छा, और हम भी अंजौ डिस्ट्रिक्ट से आया है। बेमा है मेरा नाम। और अभी हम लोग जा रहे हैं स्विमिंग के लिए। एक पैदल लेके येलो वाला, माथा में हेलमेट, और एंड दिस इज द अदर मेंबर। दोस्त, आपका नाम? मेरा नाम मारी सुबिलाई हो। और आप कहाँ से हैं? मैं वालंग से हूँ, अरुणाचल प्रदेश, अंजौ डिस्ट्रिक्ट। अंजौ डिस्ट्रिक्ट ना, अच्छा। एंड मी, आई एम फ्रॉम ईस्ट कामेंग, माय डियर फेलो। And this is the trail road which leads to the river side. And we have finally arrived at the spot. Look at this beautiful beach we have right at the bottom corner of the river, and this is where we will be training till our lungs burst. Okay, there's a love sign in here, and this is our crew member. We are whole total in 9 numbers. And अरे दोस्त, आपने तो इंट्रोडक्शन दिया नहीं आपका। देश और कहाँ से? फ्रॉम हरियाणा। फ्रॉम हरियाणा। आपका नाम भी बता दो। मेरा नाम जुर्मिक सिंह। जुर्मिक सिंह, कहाँ से है? मैं ये वेस्ट कामेंग का ही हूँ। वेस्ट कामेंग ना, कलकत्तांग ना जी। अच्छा दोस्त, आपका नाम? कर्मा। आप भी कहाँ से? कलकत्तांग। और दोस्त, और कौन बच गया? दोस्त, आपका नाम? Myself, भाई किंगावांगदी। यहाँ क्या बोलेगा रे, राफ्टिंग के लिए आया था कलकत्ता से हम लोग, तो बहुत मजे आ रहे। ये ब्रो को सपोर्ट करो, इसका चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो साथ। सही है, बहुत मेहनत कर रहे हैं भाई। दोस्त, आपका नाम? मेरा नाम गुशुंगम्योर है और हम आया है 838 किलोमीटर दूर से, डोंगवेली से। इसीलिए आप लोग सपोर्ट करो, लाइक एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलियो, पता है ना आप लोग को, नहीं है वो तो। So guys, our first lessons going to be all about swimming. So we will be swimming right across from that area where our crew is standing till the nearest stone where my finger is pointing. So stay tuned for more. Here we go. Woo!
Finally we have reached and लग जा आजा आजा have to take rest. सपना चौधरी कम ऑन गो हमारा सपना चौधरी आते हुए जिसमें मैं हार गया एक ग्रुप हार गया बी ग्रुप जीत गया। आज का आपका स्विमिंग टेस्ट था और नॉर्मल हम पैडलिंग करेंगे। पैडलिंग कैसे करना है वो आपको बताएंगे, ठीक है। फिर हम कल क्या करेंगे, ट्रेनिंग एरिया थोड़ा नीचे जाके वहाँ आपको पैडलिंग थोड़ा कैसे राफ्ट में कैसे आगे मूव करना है वो सिखाएंगे, ठीक है। उसके बाद उसका जो नेक्स्ट डे होगा फिर हमें डेली लगातार ऊपर से आना है, ठीक है। अपना पैडल लेके आओ। Okay. Bring on the paddle, he said, and so shall he get. विचार हो गए। अभी इसमें से 2 लेफ्ट और 2 करेंगे राइट, ठीक है। 2 लेफ्ट करेंगे 2 राइट करेंगे। आप में से मास्टर हैंड कौन सा आपका? मास्टर हैंड कौन सा? राइट। मास्टर हैंड Right. राइट, ये राइट हो गया। आपका लेफ्ट, जिसका मास्टर हैंड राइट है वो राइट में आ जाए, जिसका मास्टर हैंड लेफ्ट है वो लेफ्ट में आ जाए। मतलब ये सर राइट माना जाएगा लेफ्ट माना जाएगा सर? ये राइट लेफ्ट में माना जाएगा। लेफ्ट ये लेफ्ट हम इसमें मारते तो ये वाला लेफ्ट है और ये वाला राइट है। मेरा भी हाथ चलता है सर, दोनों चलते हैं मेरा। वही ना, मेरा भी दोनों ही चल रहा है। ये ज़्यादा फ्लेक्सिबल है लेकिन लेफ्ट हो गई क्या? ये साइड में ज़्यादा होता है। अभी क्या करना है, एक टीम इधर को मूव करेगी पानी के बीच में, इतने तक पानी में, घुटने तक पानी में, ठीक है। और एक टीम करेगी मूव इस साइड को मूव करेगी, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, इसका वेरियस कमांड है, 17 वेरियस कमांड है जिसके ऊपर राफ्ट चलती है हमारी। इजी फॉरवर्ड, ऑल फॉरवर्ड, हार्ड फॉरवर्ड। आज आपने पहले यही तीनों करने हैं, बाकी हम आपको कल पानी में सिखाएंगे, ठीक है, राफ्ट में सिखाएंगे। जो इधर को मूव करेगा पैडलिंग का करने का तरीका यही रहेगा, ठीक है। ये दोनों हाथ सीधे, दोनों जब भी पैडल पानी में डालना है दोनों हाथ सीधे करके पानी ब्लेड को पानी में डालना है, ये ठीक है। और पोजीशन आपकी क्या रहेगी, इधर वालों की ऐसी रहेगी और इधर वालों की ये रहेगी, ठीक है। इसमें क्या करना है, आपने ब्लेड को पूरा पानी में डालना है। ये ब्लेड, इसको क्या बोलते हैं, पैडल। ये क्या है, टी ग्रिप, ठीक है। टी ग्रिप क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये टी की तरह दिखाई दे रही है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, टी ग्रिप। और हम इसको पकड़ते हैं ऐसे करके, ठीक है। इसको ग्रिप, ये बन गया ग्रिप, टी ग्रिप, ठीक है। ये क्या है, सॉफ्ट या सेंटर रॉड, इसके अंदर एल्युमिनियम है, ठीक है। ये पाइप है जो इसके अंदर एल्युमिनियम है। और ये क्या है, ब्लेड, इसको बोलते हैं ब्लेड। ब्लेड क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये ब्लेड की तरह दिखाई दे रहा है, इसलिए क्या बोलते हैं इसको, ब्लेड, ठीक है। तो हाथ को सीधा करना है और ब्लेड को पूरा पानी में डालना है। ये पूरा ब्लेड पानी में डाल के ऊपर वाले हाथ से क्या करना है, पैडल को पुश करना है नीचे। इसका काम क्या होगा, पुश, नीचे पुश करना है। और नीचे वाले हाथ का काम क्या है, खींचना है, ठीक है। ये इसके पुश करके पानी को ये खींचना है, ये ठीक है। ये हाथ ऐसे बेंड नहीं करना, हाथ को बेंड नहीं करना, ठीक है। ऐसे हाथ को बेंड करके ऐसे ऐसे पैडल नहीं करना, दोनों हाथ सीधे करके ये खींचना है, ठीक है। चलो चलो आ जाओ पानी में।